नाम है आपका? संतोष कुमार। संतोष कुमार। क्या दिक्कत था आपको? एक और L5 में दिक्कत था, बैठने डिस्क उठने बल्ब। में। डिस्क बल्ब। डिस्क बल्ब था। अच्छा, तो क्या क्या दिक्कत आ रही थी उसमें? पैर में झिंझनाहट, सुनापन, पैर में झिंझनाहट, सनसनाहट, दर्द और उठने बैठने में बैठने में दिक्कत हो रहा था। दिक्कत हो रहा था। तो कहाँ कब से ट्रीटमेंट करा रहे हैं इसका? मतलब कहाँ ट्रीटमेंट करा लिए हैं इसका? इसका यहाँ टिकट कराया थे देवकीनंद जी, पटना भी चल रहा है। अच्छा, तो ट्रीटमेंट में डॉक्टर क्या बोला था? सर्जरी के लिए बोला था क्या? डॉक्टर बोला था सर्जरी करा लो, नहीं तो फिजियोथेरेपी करा। ठीक है, तो आपने फिजियोथेरेपी कराया था? नहीं, फिजियोथेरेपी नहीं कराया। अच्छा, तो डॉक्टर सर्जरी का ऑप्शन दिया था या फिजियोथेरेपी के ऑप्शन दिया था? दवा खाने से कोई मतलब आपका कुछ लाभ से हुआ? दर्द आराम था। दर्द आराम था, जैसे दवा छोड़ते थे फिर दर्द सेम के सेम हो जाता था। ठीक है, तो मेरे पास जो ट्रीटमेंट चला आपका, कितना दिन ट्रीटमेंट चला? 10 दिन। 10 दिन ट्रीटमेंट चला। जो आप काफ़ी दिक्कत में थे, तो अभी कितना आराम है? ट्रीटमेंट से कितना आराम है आपको? बहुत आराम है। लगभग 90% आराम, यानी 10% है। काफ़ी पुराना ये प्रॉब्लम था और साइटिका नर्व कंप्रेस किया हुआ था, तो साइटिका में थोड़ा टाइम लगता है। आप समझ रहे हैं, इस वजह से आपका इतना टाइम लगा। तो और पेशेंटों के आप अपने द्वारा क्या कहना चाहते हैं जिसको साइटिकल नर्व कंप्रेस है और दवा खा के परेशान है, गर्दन दर्द से परेशान है, बैक पेन से परेशान है, उठने बैठने में दिक्कत है, तो वैसे पेशेंट को आप क्या कहना चाहते हैं कि दवा द्वारा उसको ठीक होना चाहिए या फिर नेचुरली ठीक होना चाहिए? नेचुरली ठीक होना चाहिए। तो उन लोगों को मतलब